आप लोगों ने सुना होगा जैसे जो एल्यूमिनियम के और जिंक के ऑक्साइड्स होते हैं वो एम्फोटेरिक नेचर के होते हैं। तो आज हम समझते हैं एम्फोटेरिक क्या होता है। एम्फोटेरिक मतलब जो एसिड के साथ भी रिएक्ट करे और बेस के साथ भी। जैसे देखो, एल्यूमिनियम का ऑक्साइड ले लिया हमने Al2O3। इसकी रिएक्शन अगर हम एसिड के साथ जैसे HCl से कराएंगे तो क्या बन जाएगा, AlCl3। एल्यूमिनियम का क्लोराइड बन गया। और अगर इन केस अगर हम Al2O3 की रिएक्शन किसी बेस जैसे NaOH के साथ करा दी तो क्या बनेगा, तब बनेगा NaAlO2, मतलब सोडियम का एल्यूमिनेट। कहने का मतलब ये है जो ऑक्साइड्स एसिड के साथ भी रिएक्ट करते हैं और बेस के साथ भी रिएक्ट करते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स। तो एल्यूमिनियम के और जिंक के ये सब ऑक्साइड्स क्या होते हैं, हमारे एम्फोटेरिक होते हैं नेचर में। ठीक है।